क्या आप कार्बन फाइबर को किसी प्रो की तरह काटना चाहते हैं? इस मशीन को देखें, टीएल पाठक ग्रुप की सीएनसी कार्बन फाइबर कटिंग मशीन। ये मशीन गेम चेंजर है दोस्त। ये कार्बन फाइबर को मक्खन की तरह काटती है, आपको हर बार सुपर क्लीन और सटीक कट्स देती है। आज ही हमसे संपर्क करें और खुद अंतर देखें। टीएल पाठक ग्रुप, जहां नवाचार उत्कृष्टता से मिलता है और यहां तक कि स्पोर्ट्स इक्विपमेंट तक हर चीज के लिए परफेक्ट है। साथ ही इसका उपयोग करना आसान है। भले ही आप तकनीकी विशेषज्ञ न हो, बस अपना डिजाइन सेट करें, स्टार्ट दबाएं